Our today's topic is health problems in India. Introduction. India is an incredibly diverse and culturally rich country. क्योंकि यहाँ पे different different culture के लोग रहते हैं. Diverse मतलब which are different from each other despite gigantic and beautiful monument. Gigantic का मतलब होता है कि जो बहुत ज़्यादा बड़ा हो, है ना. तो यहाँ पे जो nomenclature है that is so gigantic, बहुत बड़ा, ज़्यादा बड़ा है. And beautiful monument, delicious foods and a booming business sector and a Bollywood, it still has a major health issue. मतलब ये सारी facilities होने के बावजूद भी क्या है यहाँ पे health issues देखे गए हैं that may other country have minimized far more successfully. जो other country में health issue कम हो चुके हैं but इंडिया में वो हेल्थ इशू क्या है अभी भी प्रेजेंट हैं. दीज हेल्थ इशू अफेक्ट एब्सोल्युटली एवरीवन एंड दीज हेल्थ इशू मे अफेक्ट एवरी और ईच पर्सन इन द सोसाइटी फ्रॉम द पुअरेस्ट पीपल आइदर पुअरेस्ट को भी अफेक्ट करता है टू द रिचेस्ट वन फ्रॉम दोज हु लिव देयर जो यहाँ रहते हैं उनको भी अफेक्ट करता है और जो टूरिस्ट यहाँ कुछ टाइम के लिए आते हैं उनको भी अफेक्ट करता है. तो हेल्थ इज़ द स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल मेंटल सोशल एंड स्पिरिचुअल वेलबींग एंड नॉट मेयरली द एब्सेंस ऑफ डिजीज और इन्फर्मिटी. आफ्टर दैट हेल्थ प्रॉब्लम इट इज अ स्टेट इन विच द पर्सन इज अनेबल टू फंक्शन नॉर्मली. हेल्थ प्रॉब्लम एक ऐसी स्टेट है जिसमें पर्सन नॉर्मली फंक्शन नहीं कर पाता है. After that, the health problems in India. There are mainly six health problems in India. Communicable disease problem, non-communicable disease problem, nutritional problem, environmental sanitation problem, medical care problem, population problem. We will study one by one. All of these six problem. कौन कौन सी है? Communicable disease, non-communicable disease, nutritional problem, environmental sanitation problem, medical care problem or population problem. So these are the communicable disease problem. That is malaria, tuberculosis, diarrhea, acute respiratory infection, leprosy, filaria, AIDS and other problems. First one is malaria. Malaria continues to be a health problem in India. Starting में malaria के बहुत ज़्यादा cases होते थे. अभी ये जो cases हैं they are controlled है ना. But it is a major health problem in the India. Although total malaria cases have declined compared to the previous year. पहले वाल पुराने जो years थे 90s में malaria के ज़्यादा cases थे as compared to present. The proportion of Plasmodium falciparum has increased. The malaria cases has increased in northeast states such as Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha, Andhra Pradesh and Maharashtra etc. And 2013 mein there were 0.8 million cases of malaria. ठीक है एंड 379 डेथ्स आर ड्यू टू द मलेरिया. सो गवर्नमेंट हैज लॉन्च डिफरेंट प्रोग्राम टू कंट्रोल द मलेरिया एंड द फॉलोइंग आर द की फैक्टर फॉर नेशनल मलेरिया कंट्रोल. दे आर द नेशनल मलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम लॉन्च इन अप्रैल 1953, डीडीटी स्प्रे फॉर मलेरिया कंट्रोल, नेशनल मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम इन 1958 एंड मॉडिफाइड प्लान ऑफ एक्शन दैट इज इन द 1 अप्रैल 1977. आफ्टर दैट द ट्यूबरक्लोसिस. As you all know that the tuberculosis is caused by the mycobacterium tuberculosis and tuberculosis remain a public health problem with India accounting for 1/5 of the world incidence. कि जो world में 1/5 जो tuberculosis का incidence है that is in the India. Every year about 2.6 million person develop tuberculosis. और 2.6 billion में से 0.62 million जो cases हैं they are smear positive. न्यू स्मीयर पॉजिटिव केसेस हर एक साल ट्यूबरक्लोसिस के 0.62
देखे गए हैं एंड 0.24 मिलियन केसेस आर डाई ड्यू टू द ट्यूबरकुलोसिस एवरी ईयर. द एमरजेंस ऑफ एचआईवी और टीबी को इन्फेक्शन है ना, कुछ पर्सन में जो है एचआईवी और ट्यूबरकुलोसिस इन्फेक्शन दोनों ही एक ही पर्सन में प्रेजेंट होंगे. या तो कुछ को क्या होगा, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है तो विच इंक्रीज इज द सिवियरिटी ऑफ द डिसीज. ये दोनों केसेस अगर पर्सन को टीबी के साथ साथ क्या है, एचआईवी है और मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस है किसी को, तो इसकी वजह से जो ट्यूबरक्लोसिस की सिवियरिटी है वो इंक्रीज हो जाती है और पर्सन के डेथ होने के ज्यादा चांसेस हो जाते हैं. तो इन मार्च 2006 RNTCP हैज अचीव नेशन वाइड कवरेज. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लॉन्च्ड नेशनल सॉरी रिवाइज नेशनल ट्यूबरक्लोसिस कंट्रोल प्रोग्राम टू कंट्रोल द ट्यूबरक्लोसिस केसेस इन द कंट्री. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस प्रोग्राम. आफ्टर दैट द डायरियल डिजीज. डायरियल डिजीज कॉन्स्टिट्यूट वन ऑफ द मेजर कॉजेज ऑफ मॉर्बिडिटी एंड मॉर्टिलिटी स्पेशली इन चिल्ड्रन बिलो 5 ईयर ऑफ एज. 5 साल से छोटे बच्चों में एक तो डायरियल डिजीज की वजह से ज्यादा डेथ देखी गई है और एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन की वजह से. तो दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर अबाउट 10.76 मिलियन केसेज ऑफ डायरिया ईच ईयर. ठीक है, हर एक साल जो 5 साल से छोटे बच्चे हैं उनमें 10.76 मिलियन केसेस डायरिया के देखे गए हैं. आउटब्रेक ऑफ डायरियल डिसीज कंटिन्यू टू अकर इन द इंडिया. इंडिया में जो आउटब्रेक है डायरिया केसेस की, इंक्लूडिंग कॉलरा भी इसमें इंक्लूड किया गया है, ड्यू टू पुअर एनवायरमेंटल कंडीशन. ज्यादा जो डायरिया के केसेस हैं वो किस वजह से है कि लोगों की जो एनवायरमेंटल कंडीशन है वो अच्छी नहीं है, सैनिटेशन प्रॉपर नहीं है, प्रॉपर हाइजीन नहीं है, विच में लीड टू डायरिया. सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लॉन्च नेशनल डायरिया डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम इन 1981. नेक्स्ट है एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन. एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन आर वन ऑफ द मेजर सेंसेस ऑफ मॉर्बिडिटी एंड मॉर्टिलिटी इन चिल्ड्रन बिलो 5 ईयर ऑफ एज. ये भी 5 साल से छोटे बच्चों में एक्यूट रेस्पिरेटरी डिजीज की वजह से ज्यादा डेथ देखी गई है. ड्यूरिंग 2013 31.7 मिलियन एपिसोड ऑफ एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन वर रिपोर्टेड विद 3,278 डेथ्स थ्रू आउट द कंट्रीज. इसकी वजह से ज्यादा डेथ देखी गई है, 3,278 डेथ 2013 में देखी गई है. तो इसको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज लॉन्च्ड एक्यूट रेस्पिरेटरी डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम इन 1990. फिर नेक्स्ट है लेप्रोसी. लेप्रोसी इज ऑल्सो कॉम्युनिकेबल डिजीज. लेप्रोसी इज अनदर इम्पोर्टेंट पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम इन द इंडिया. ड्यूरिंग द ईयर 2013-14 टोटल ऑफ 1.27 लाख न्यू केसेज वर डिटेक्टेड. 2013-14 में काफी ज्यादा 1.27 लाख नए केसेज डिटेक्ट हुए थे, जिसमें से चाइल्ड्स के केसेस 9.49% जो उसमें केसेस में थे वो बच्चे थे, और डिफॉर्मिटी ग्रेड 2 एंड अबव वाज 4.14%. और जो ग्रेड 2 डिफॉर्मिटी थी वो 4.14% केसेस में थी एंड आर एस्टिमेटेड टू बी मल्टीबैसिलरी, और वो मल्टीबैसिलरी थे. ऑल द स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी रिपोर्ट केसेस ऑफ लेप्रोसी. जो भी स्टेट्स थी, यूनियन टेरिटरीज थी, सब में लेप्रोसी के केसेस देखे गए थे, वो रिपोर्ट की जाती थी लेप्रोसी के केसेस की. तो हाउएवर देयर आर कंसिडरेबल वेरिएशन नॉट ओनली बिटवीन वन स्टेट एंड अदर बट ऑल्सो बिटवीन द डिस्ट्रिक्ट एंड अनदर. तो स्टेट टू स्टेट या डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन थी. ठीक है, लेप्रोसी के केसेस में काफी ज्यादा वेरिएशन थी, विद द प्रेवलेंस रेट ऑफ अबाउट 0.68 पर 10,000 पॉपुलेशन. इंडिया हैज अचीव द गोल ऑफ लेप्रोसी एलिमिनेशन एट नेशन वाइड. है ना, मतलब जो इंडिया ने का जो गोल था लेप्रोसी को एलिमिनेट करना, वो इंडिया ने अचीव कर लिया.
तो इसको कंट्रोल करने के लिए भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज लॉन्च्ड अ नेशनल लेप्रोसी कंट्रोल प्रोग्राम इन 1955। आफ्टर दैट नेक्स्ट इज फलेरिया। द प्रॉब्लम ऑफ फलेरिया रिमेन्स एंडेमिक। एंडेमिक मीन्स द डिजीज विच इज नॉर्मली प्रेजेंट इन द कम्युनिटी। द प्रॉब्लम ऑफ फलेरिया रिमेन एंडेमिक इन अबाउट 250 डिस्ट्रिक्ट एंड इन 20 स्टेट्स और यूनियन टेरेटरीज में। ये एंडेमिक ये जनरल प्रॉब्लम थी। तो द पॉपुलेशन एट रिस्क इज ओवर 600 मिलियन। टू अचीव एलिमिनेशन ऑफ फलेरिया द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज लॉन्च नेशनल वाइड एनुअल ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, दैट इज मल्टी ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया था, विद एनुअल सिंगल रिकमेंडेड डोज ऑफ डाई इथाइल कार्बामेजीन सिट्रेट टैबलेट इन एडिशन टू स्केलिंग अप होम बेस्ड फूड केयर एंड हाइड्रोसेल ऑपरेशन। है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक तो मल्टी ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन किया था विद एनुअल डोज, ठीक है, सिंगल डोज देनी है हर साल डाई इथाइल कार्बामेजीन सिट्रेट की, विद लोगों को फूड केयर के बारे में बताना है कि घर में फूड केयर कैसे करनी है, और हाइड्रोसिल ऑपरेशन भी इस प्रोग्राम में आते हैं। तो इसके लिए नेशनल फलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था इन 1955। तो इन 2012 250 एंडेमिक डिस्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेड मल्टी ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन टारगेटिंग अ पॉपुलेशन ऑफ अबाउट 554 मिलियन। पॉपुलेशन को एमडीए दिया गया था विद अ कवरेज रेट ऑफ 87%। 87% पॉपुलेशन को साइड पे कवर किया गया था। नेक्स्ट है एड्स। द प्रॉब्लम ऑफ एड्स इज स्टेबल एंड इट इज एस्टिमेटेड दैट बाय द एंड ऑफ ईयर 2012 देयर वर अबाउट 2.08 मिलियन HIV पॉजिटिव केसेस इन द कंट्री। सो टू कंट्रोल एड्स इन द कंट्री द गवर्नमेंट लॉन्च नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम इन 1987 इन डिफरेंट फेजेस, फेज 1, 2, 3, 4। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लॉन्च दिस फेजेस टू कंट्रोल द एड्स। आफ्टर दैट अदर हेल्थ प्रॉब्लम इंक्लूड काला अजर, मेनिनजाइटिस, वायरल हेपेटाइटिस, जापानीज एनसेफेलाइटिस, डेंगू फीवर, एंट्रिक फीवर, हेलमिंथिक इन्फेस्टेशन, दीज आर अमंग द अदर इम्पोर्टेंट कॉम्युनिकेबल डिजीज फ्रॉम द कंट्री। तो दिस इज फर्स्ट हेल्थ प्रॉब्लम इन द कंट्री दैट इज कॉम्युनिकेबल डिजीज प्रॉब्लम। नाउ नेक्स्ट इज द ट्रेजिडी इज दैट मोस्ट ऑफ दिस डिजीज कैन बी आइदर इजिली प्रिवेंटेड। है ना, ट्रेजिडी मेनली क्या है कि इनमें से ज्यादातर जो डिजीज है उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं विद मिनिमम इनपुट ऑफ रिसोर्सिस। मिनिमम रिसोर्सिस का यूज करके इन डिजीज को प्रिवेंट किया जा सकता है। बट इनफैक्ट मोस्ट ऑफ द डिवेल्प कंट्री ऑफ द वर्ल्ड हैव ओवरकम मैनी ऑफ दिस प्रॉब्लम। जो भी डिवेल्प कंट्रीज हैं वो डिवेल्प कंट्रीज ने ये जो कॉम्युनिकेबल डिजीज है ये कंट्रोल कर ली है काफी हद तक बाय द यूज ऑफ सच प्रिवेंटिव मेयर। है ना, जो छोटे छोटे मेयर्स हैं उनकी हेल्प से ये कंट्रोल कर दी है। कौन से मेयर, जैसे कि मैनिपुलेशन ऑफ एनवायरमेंट, है ना, कि अपने एनवायरमेंट को साफ सुथरा रखना, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करना, प्रॉपर सैनिटेशन एनवायरमेंटल सैनिटेशन करना, प्रैक्टिसेस ऑफ प्रिवेंटिव मेडिसिन, ठीक है, प्रिवेंटिव मेडिसिन का यूज़ करके, वैक्सीनेशंस का यूज़ करके, या इम्प्रूवमेंट ऑफ स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग, जो उनका लिविंग स्टैंडर्ड है उसको इम्प्रूव करके। मैक्सिमम जो डेवलप कंट्रीज हैं उनने कुछ हद तक ये डिजीज़ को कंट्रोल कर लिया है। आफ्टर दैट द प्रिवेंशन ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज, कैसे इनको प्रिवेंट किया जा सकता है। कम्युनिकेबल डिजीज कैन बी प्रिवेंटेड बाय अप्रोप्रिएट प्रिवेंटिव मेयर विच इंक्लूड गुड साइट प्लानिंग। जहाँ पे घर बनाना है तो वहाँ की पहले से ही अच्छे से प्लानिंग करनी है, गुड साइट प्लानिंग की, किस क्या साइट आपने चूज करनी है। प्रोविजन ऑफ बेसिक क्लिनिकल सर्विसेज, लोगों को अच्छी से अच्छी जो बेसिक सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करनी है। प्रोविजन ऑफ अप्रोप्रिएट शेल्टर, क्लीन वाटर सप्लाई,
proper sanitation of the environment and proper sanitation, mass vaccination against specific disease, जो कुछ endemic disease है उनके against vaccination करना, regular and sufficient food supply लोगों तक पहुंचाना और control of vectors, जैसे कि malaria है, it is a vector borne disease है ना, तो vectors को control करना, तो through these measures we can control the communicable disease. After that, next is non-communicable disease. So these are also called as lifestyle disease. These are the disease which cannot transmit from one person to the another person. So India is experiencing a rapid epidemiological transition with a large and rising burden of the chronic disease. India ke upar jo burden hai डिजीज का वो धीरे धीरे क्या बढ़ रहा है. किस वजह से? ड्यू टू क्रॉनिक डिजीज. की कुछ जो डिजीज हैं जब लंबे टाइम तक पर्सन को रहेंगी तो वो क्रॉनिक बन जाएंगी, विच वर एस्टिमेटेड टू अकाउंट फॉर 53% ऑफ द ऑल डेथ. 53% जो डेथ हैं दे आर ड्यू टू द क्रॉनिक डिजीज एंड 44% ऑफ डिसेबिलिटी एडजस्टिव लाइफ ईयर लॉस्ट इन द 2005. तो जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं कौन कौन सी आएंगी इसमें? डायबिटीज मेलाइटस, कार्डियोवेस्कुलर डिजीज, कैंसर, स्ट्रोक एंड क्रॉनिक लंग डिजीज. दीज हैव एमर्ज्ड एज मेजर पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम्स ड्यू टू एन एजिंग पॉपुलेशन, है ना, क्योंकि धीरे धीरे जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन में क्या है, कुछ जो है कुछ एजिंग पॉपुलेशन है, कुछ एडल्ट पॉपुलेशन है, कुछ चाइल्ड पॉपुलेशन है. तो ज्यादातर ये केसेस किस में देखे गए हैं? एजिंग पॉपुलेशन, जैसे जैसे एज बढ़ रही है. एंड एनवायरमेंटली ड्राइवन चेंजेस इन बिहेवियर, और जो भी बिहेवियर में चेंजेस आ रहे हैं ड्यू टू एनवायरमेंटल चेंजेस, है ना, तो उस वजह से भी ये डिजीज ज्यादा देखी गई है. After that, the four major of the communicable disease are cardiovascular disease, diabetes, chronic respiratory disease and most common the cancer. So these are breathing issues, heart problem 40%, stomach trouble 22%, diabetes 25%, and age is also mentioned here, backache that is 25%. So cancer has become an important public health problem in India. Estimated 7 to 9 lakh cases occurring every year. हर एक साल में 7 से 9 lakh तक के जो cases हैं cancer के देखे गए हैं. But ये जो rate है that might increase up to 25 lakh. धीरे धीरे ये rate क्या हो सकता है, increase हो सकता है. तो country में हर एक साल फिर क्या है 25 lakh तक के जो cases हैं वो क्या आएंगे, cancer के आएंगे. धीरे धीरे ये rate increase हो रहा है. तो जो cancer है इसमें से 50% ऑफ जो कैंसर है मेल में दैट इज ड्यू टू टोबैको रिलेटेड कैंसर. ठीक है, इन इंडिया टोबैको रिलेटेड कैंसर अकाउंट फॉर अबाउट हाफ ऑफ टोटल कैंसर अमंग मैन, और फीमेल में 20% केसेस देखे गए हैं टोबैको रिलेटेड कैंसर के. एंड अबाउट 1 million टोबैको रिलेटेड डेथ अकर ईच ईयर. हर एक साल 1 million डेथ आर ड्यू टू दिस टोबैको रिलेटेड कैंसर. एंड मेकिंग टोबैको रिलेटेड हेल्थ इशू अ मेजर पब्लिक हेल्थ कंसर्न. आफ्टर दैट इन इंडिया मोर देन 12 million पीपल आर ब्लाइंड. सो ब्लाइंडनेस 62% केसेस में जो ब्लाइंडनेस का कॉज है दैट इज कैटरैक्ट. ठीक है, तो कैटरैक्ट इज द मेन कॉज ऑफ ब्लाइंडनेस फॉलोड बाय रिफ्रैक्टिव एरर. तो देयर हैज बीन अ सिग्निफिकेंट इंक्रीज इन प्रोपोर्शन ऑफ कैटरैक्ट सर्जरी विथ इंट्रा ऑक्यूलर लेंस इम्प्लांटेशन. तो कैटरैक्ट को कैसे ट्रीट किया जा सकता है? विद द हेल्प ऑफ इंट्रा ऑक्यूलर लेंस इम्प्लांटेशन. फ्रॉम लेस देन 5% इन 1994 टू 95% इन 2011 to 2012, है ना, मतलब 1994 में ये केसेस कम देखे गए थे आईओपी इम्प्लांटेशन के, लेस देन 5% केसेस थे, और अभी 11-12 में 95% जो केसेस हैं उनमें इंट्राक्यूलर लेंस इम्प्लांटेशन किया जाता है. आफ्टर दैट ओरल हेल्थ केयर हैज नॉट बीन गिवन सफिशियंट इम्पोर्टेंस इन द
कंट्री. ज़्यादा इम्पोर्टेंस ओरल हेल्थ केयर को नहीं दिया जाता है कंट्री में. तो कुछ जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, मेनली जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है उनमें डेंटल सर्जन की पोस्ट होती है, बट दे लैक द इक्विपमेंट, मशीनरी एंड मटेरियल, है ना तो उनके पास इक्विपमेंट अच्छे होते हैं ना तो मशीनरी प्रेजेंट होती है. बट जहाँ पे ये सारे इक्विपमेंट प्रेजेंट है उनकी मेंटेनेंस प्रॉपर नहीं हो पाती, है ना. कहीं पे तो इक्विपमेंट है ही नहीं, बट जहाँ पे इक्विपमेंट है वहाँ पे जो उनकी मेंटेनेंस है वो बहुत ज़्यादा पुअर है. हैंस द सर्विस डिलीवरी इज अफेक्टेड. तो दीज आर द नॉन कॉम्युनिकेबल डिजीज विच इंक्लूड द कार्डियोवेस्कुलर डिजीज एंड रेस्पिरेटरी डिजीज, कैंसर एंड डायबिटीज मेलाइटस, क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज एंड डायबिटीज मेलाइटस. दिस इज ऑल अबाउट द टॉपिक.